हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वी व्लॉग्स। मैं आज आया हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ, जिसमें हम आज इस स्कूटर का हीरो HF डिलक्स है, ये 2020 मॉडल BS6 है ये, तो ब्लैक कलर में है। तो वीडियो कंटिन्यू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पे भी क्लिक करें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले रिसीव हो। तो चलिए बिना कुछ देरी किए, यह है हीरो की HF डिलक्स। तो हमें इसमें अलॉय चेंज करने हैं, ये स्टॉक अलॉय हैं इसके कंपनी के। तो ये जासिफ चेंज कर रहे हैं इसके अलॉय, काम स्टार्ट भी हुआ है। तो कस्टमर की डिमांड थी कि इसमें नए अलॉय डाले जाए और वो भी हमने लाए हैं। ये देखिए, रॉयल इराडो। तो आप वीडियो को एंजॉय कीजिए। अब हमें इन अलॉय में से टायर्स निकाले हैं और फिर नए अलॉयज़ इसमें इंस्टॉल करने हैं। अभी 4 बराबर है।
क्या ये हवा और ये एचएफ डिलक्स हीरो की कंप्लीट हो गई है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और चैनल को सपोर्ट करते रहिए। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो।